तो दोस्तों इस वॉशिंग मशीन में साउंड इसके गियर बॉक्स के है, जो ये गियर बॉक्स चल रहा है। इस गियर बॉक्स को अभी हम नया चेंज कर रहे हैं, पुराना निकाल चुके हैं। ये इसकी सील लगा दी हमने नई, जो नए गियर बॉक्स के साथ आती है। और ये फिट करते हैं इसको। इसके सभी पेच टाइट कर देंगे। ये देखिए चारों तरफ के पेच टाइट कर रहे हैं हम। ये हो चुका है फिट। और अब इसकी ये बड़ी पुल्ली निकाल के और छोटी पुल्ली लगाएंगे जो इसके साथ थी ओरिजिनल। ये हमने इसकी पुरानी पुल्ली सेट कर दी और वॉशिंग मशीन को करते हैं पैक और देखते हैं चला करके अब कैसी साउंड है। ये पानी डालना शुरू कर दिया इसमें। तो अब वॉशिंग मशीन हो चुकी है बिल्कुल ओके, साउंड वगैरह बिल्कुल ओके है।